Good afternoon, students. Sorry, because lecture has been scheduled late today. So now we will see what is the air pump system in today's lecture. In the last lecture, we have studied what is the positive crankcase ventilations, how to perform analysis and diagnostics of the PCV system. We have seen what is the PCV valve, in how this PCV valve is operating, okay? And in today's lecture, we will see what is the air pump systems, okay? Now, an air pump is necessary to provide air for the oxidizing process inside the catalytic converter. Jaise humne dekha tha ki what is this catalytic converter? कैटेलिटिक कन्वर्टर का पर्पज ऐसा होता है कि इट इज यूज टू रिमूव द हार्मफुल एलिमेंट्स फ्रॉम द एग्जॉस्ट ऑफ द इंजिन्स एंड कन्वर्ट इट इनटू लेस हार्मफुल एलिमेंट्स. उसमें प्लेटिनम, रोडियम, पैलेडियम ऐसे कैटलिस्ट होते हैं दैट रिएक्ट्स विद द एग्जॉस्ट गैसेस एट हाई टेम्परेचर्स एंड दे कन्वर्ट दिस एग्जॉस्ट गैसेस or the harmful elements which are present into this exhaust gases into less harmful elements. Jaise ki kya hota hai, CO agar maujood hoga to uska oxidation hoke CO2 mein perform convert ho jayega, theek hai. NO hoga to NO ka NO2 mein formation ho jayega, okay. So this work is done by this catalytic converter. कभी कभी इस कैटेलिटिक कन्वर्टर को एक्सेस अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन चाहिए होता है उसका कैटेलिटिक ऑक्सीडेशन का रिएक्शन प्रॉपरली होने के लिए. और ये जो एक्सेस एयर है वो एक्सेस एयर हम ये एयर पंप सिस्टम से सप्लाई करते हैं. देयरफॉर द सिस्टम ऑफ एडिंग द एयर टू द एग्जॉस्ट इज कॉमनली कॉल्ड एज अ सेकेंडरी एयर इंजेक्शन. Why secondary? Because primary air injection हम कहाँ पे करते हैं? In the combustion chamber for the combustion of fuel. Okay. And therefore, the system is called as AIR. What is the AIR full form? Air injection reactions. And this occurs in the catalytic converter. Okay. जो AIR pump है, उसको हम एक smog pump या थर्मैक्टर पंप से भी हम उसको बुलाते हैं. एंड इट इज माउंटेड एट द फ्रंट साइड ऑफ द इंजन एंड इट इज ड्रिवन बाय अ बेल्ट फ्रॉम द क्रैंकशाफ्ट पुली. जो इंजन का आउटपुट पावर है, ब्रेक पावर है, वही पावर यूज करके हम ये एयर पंप यूज करते हैं. दिस एयर पंप पुल्स द फ्रेश एयर इन इट by some external filters. The external filters का क्या purpose होता है? वो जो filter करता है air को, जो dust dirt particles होते हैं atmosphere में, वो air के साथ आ जाते हैं, उसको air के साथ remove करना जरूरी है, इसलिए हम external filter use करते हैं. And pumps the air under slight pressure to each exhaust port. Okay. थ्रू कनेक्टिंग होसेस और मैनिफोल्ड्स. अभी ये जो एयर होता है उसको हम कहाँ पे सप्लाई करते हैं? इन द एग्जॉस्ट पोर्ट्स में. एग्जॉस्ट पोर्ट कहाँ कौन सा होता है? जहां से एग्जॉस्ट गैसेस सिस्टम में से कंबशन चैम्बर में से बाहर फेंके जाते हैं, तो वहां पर ये गैस को हम सॉरी एयर को वहां पे हम इंजेक्ट करने का काम करते हैं, ठीक है. अभी यहाँ पर एक डायग्राम देखिए. दिस इज अ बेल्ट ड्रिवन एयर पंप. ये सेंट्रीफ्यूगल ऑपरेशन पे और सेंट्रीफ्यूगल प्रिंसिपल पे ऑपरेट होता है. यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें है रोटर शाफ्ट. ओके, दिस रोटर शाफ्ट अलोंग विद द पुली इज कनेक्टेड टू विथ हेल्प ऑफ द ड्राइव बेल्ट टू द क्रैंकशाफ्ट पुली. ओके, एंड देयर इज वन वेंट होल. ओके, सो फॉर दिस वेंट होल इज व्हाई इट इज necessary, because this proper circulation of air, okay, some air is required. That is why this is the purpose of this vent hole.
And this in this vent hole, we have to not pour any oil drops. If you pour any oil drops, this vent hole will be blocked and it will severely restrict the flow of air inside this pump. Okay. Now, in the newer models, we are using the electronic air pump. So, what is the difference between electronic air pump and mechanical pump? Now, this electronic air pump is having an motor, and this motor is operated by voltage signal from the PCM or powertrain control module. Okay. One or more air distribution manifolds and nozzles. Is this system, okay, this system provides air distribution not only for the one manifold, but for number of manifolds or the nozzles. Now, it also consists of connecting hoses for air distribution system, air management valves, and solenoid on all these applications. Okay. Now, in the next slide, we will see how it is operating. Now, if there is a NOx, what is this NOx? It is oxides of nitrogen. Okay. Now, these oxides of nitrogen are subjected to catalytic converter. This catalytic converter may be a dual bed, three-way catalytic converter. Okay. Then the output of this air pump is sent in the center of this catalytic converter. जो catalytic converter का जो central portion होता है, जहाँ पर ये catalytic reaction होती है, इस जगह पे हम इस air pump का जो output होता है, that is the air, उसको हम वहाँ पे supply करते हैं। और जैसे कि हम यहाँ पे जो excess air जब supply करते हैं, this results into oxidation process. ये ऑक्सीडेशन प्रोसेस से क्या हो जाता है, ये हमारा एससी एंड सीओ का कन्वर्जन हो जाता है. एससी का कन्वर्जन होता है H2O में एंड सीओ का कन्वर्जन हो जाता है CO2 में. ओके. एंड एज कंपेयर टू दिस एससी एंड दिस सीओ, दिस H2O एंड दिस CO2 आर लेस हार्मफुल. ओके. नाउ नेक्स्ट इज व्हेन द इंजन बिकम्स वार्म. इंजन जब वार्म हो जाता है, एक इंजन कंटिन्यूअसली जब ऑपरेट हो जाता है, तब इंजन थोड़ा सा उस वार्म हो जाता है, उसका टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है. देन इट स्टार्ट्स ऑपरेटिंग अ क्लोज लूप. व्हाई क्लोज लूप? क्लोज लूप कैसे होता है, यहाँ पे हम देखेंगे. द क्लोज लूप में द कंप्यूटर ऑपरेट्स द एयर वाल्व्स सो एज टू डायरेक्ट द एयर पंप आउटपुट टू द कैटेलिटिक कन्वर्टर. क्लोज लूप में जब हमारा इंजन वार्म हो जाता है, तब हम ये जो एयर होता है, इस एयर को कैटेलिटिक कन्वर्टर के सेंट्रल पोर्शन में हम उसको डाइवर्ट करते हैं. व्हेन द वैक्यूम रैपिडली इंक्रीजेस अबव द नॉर्मल आइडल लेवल. ओके. जो वैक्यूम होता है हमारे इनलेट मैनिफोल्ड में, ठीक है, उसका फ्लक्चुएशन होता है एज पर द लोड ऑन द कंडीशन, लोड कंडीशन, एक्सीलरेशन और डिसेलरेशन. ओके. अभी ये वैक्यूम कब इंक्रीज हो जाता है? ओके. ड्यूरिंग द रैपिड डिसेलरेशन. ओके. डिसेलरेशन में वी आर डिक्रीजिंग द स्पीड. ओके. सो एट दैट टाइम वी रिक्वायर लेस अमाउंट ऑफ दिस पावर. सो द एयर और फ्यूल सप्लाइड इज लेस. Therefore, the vacuum is reduced at the inlet port. Okay. Now, the computer diverts the air pump output to the air cleaner. अभी जो air ये condition में क्या हो जाता है, हम ये air जो होता है excess air, वो हम air pump का जो air होता है, वो हम क्या करते हैं, air cleaner में divert करते हैं. Okay. तो क्यों divert करते हैं? To silence the air. जो air होता है हमारे air pump से, उसको कहा ना कहा अपने को उसको सेंड करना जरूरी होता है, ठीक है. देन डाइवर्टिंग द एयर टू द एयर क्लीनर प्रिवेंट्स द एग्जॉस्ट बैकफायर ड्यूरिंग द डिसेलरेशन. जो डिसेलरेशन प्रोसेस में जो एग्जॉस्ट का जो बैकफायर होता है इन नॉर्मल कंडीशंस में ड्यू टू द एक्सेस एयर,
वो स्टॉप हो जाता है, ठीक है. सो दैट इज व्हाई इट इज ट्रांसफर टू दिस एयर क्लीनर. नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज एयर डिस्ट्रीब्यूशन मैनिफोल्ड्स एंड नोजल्स. ओके, नाउ द एयर इंजेक्शन सिस्टम सेंड्स एयर फ्रॉम द पंप टू अ नोजल नियर ईच एग्जॉस्ट पोर्ट इन द सिलेंडर हेड. ओके, जो एयर इंजेक्शन सिस्टम है, ठीक है, उसका काम होता है एयर को सप्लाई करना. कौन सी लोकेशन पे सप्लाई करना? अपना एग्जॉस्ट पोर्ट है सिलेंडर हेड के जगह पे, वहां पे वो नोजल की हेल्प से एयर को सप्लाई करता है. दिस प्रोवाइड्स इक्वल एयर इंजेक्शन फॉर द एग्जॉस्ट फ्रॉम ईच सिलेंडर एंड मेक्स इट अवेलेबल एट अ पॉइंट इन द सिस्टम वेयर एग्जॉस्ट गैसेस आर द हॉटेस्ट. ओके, अभी इसका जो पर्पज होता है, ये पर्पज क्या होता है कि एग्जॉस्ट में जो गैसेस है, ठीक है, जो सिलेंडर से बाहर निकलने वाले है, उनको हम क्या करते हैं, ये एयर सप्लाई करते हैं, ठीक है. और ये एयर सप्लाई कहाँ पे अच्छा होना चाहिए? जहां पर हमारे एग्जॉस्ट गैसेस आर एट द हॉटेस्ट. ओके, अभी ये एयर डिलीवरी सिस्टम है, उसके अलग अलग टाइप्स है. पहला टाइप हम देखेंगे एन एक्सटर्नल एयर मैनिफोल्ड और मैनिफोल्ड डिस्ट्रीब्यूट्स एयर थ्रू इंजेक्शन ट्यूब्स विद स्टेनलेस स्टील नोजल्स. यहां पर जो सिस्टम हम यूज करेंगे मैनिफोल्ड्स का, वहां पे एयर डिस्ट्रीब्यूशन हम इंजेक्शन ट्यूब्स एंड स्टेनलेस स्टील के नोजल की हेल्प से हम करते हैं. अभी ये जो नोजल्स होते हैं, दिस आर थ्रेडेड इनटू द सिलेंडर हेड्स और द एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड एंड इट्स पोजिशन इज वेरी क्लोज टू द एग्जॉस्ट वॉल्व्स एंड इट इज प्राइमरी यूज्ड विद द स्मॉलर इंजिन्स, नॉट विद द बिग इंजिन्स. नाउ इन नेक्स्ट ऑपरेशन मीन्स दूसरा जो सिस्टम है उसमें एन इंटरनल एयर मैनिफोल्ड्स डिस्ट्रीब्यूट्स एयर टू द एग्जॉस्ट पोर्ट्स नियर ईच एग्जॉस्ट वॉल्व्स. तो यहाँ पर जो इंटरनल एक सिस्टम होता है एयर डिस्ट्रीब्यूशन का, वो मैनिफोल्ड क्या करता है, जो एग्जॉस्ट पोर्ट होता है, एग्जॉस्ट पोर्ट्स के नजदीक जहां पर भी अपना एग्जॉस्ट वॉल्व होता है, वो जगह पे जो पैसेजेस होते हैं, वो पैसेजेस हमारे सिलेंडर हेड में हमने कास्ट किया होता है ना, तो आपने बल्कि आपने एग्जॉस्ट पोर्ट मैनिफोल्ड्स होते हैं ना, वहां पर भी हमने इसको कास्ट किया जाता है. ओके, तो यहाँ पर इनका सर्कुलेशन किया जाता है. और ये जो सिस्टम होता है, दिस वी आर यूज इन द लार्जर इंजिन्स. ओके, नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज द एग्जॉस्ट चेक वॉल्व. ओके, द एग्जॉस्ट चेक वॉल्व इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ दिस सिस्टम्स. ऑल दिस एयर इंजेक्शन सिस्टम्स यूज वन वे चेक वॉल्व to protect the air pump and other components from the reverse exhaust flow. जब भी exhaust का जो reverse flow होता है, और reverse flow होने की वजह से हमारे ये system damage होने का काफी chances होते हैं. तो ये reverse flow हो नहीं पाए या नहीं होना चाहिए, इसके लिए हम system में check valves use करते हैं. The check valves are the one way check valves that allow the flow only in one direction. Okay, this do not cause the reverse exhaust flow. Okay, a check valve contains a spring type metallic disc, okay, or a reed that closes the air line under exhaust back pressure. Okay, abhi isme one way valve hai. Isme hum kya karte hai, metallic disc se स्प्रिंग के जैसा, वो क्या करता है, जो एयर आता है, वो एयर को, जो कहां से एयर आता है, हमारे एग्जॉस्ट में से जो एयर आता है ना, उसको अंदर अलाउ नहीं किया जाता, ठीक है. एंड इट इज लोकेटेड बिटवीन द एयर मैनिफोल्ड एंड द डायवर्टर वॉल. जो एयर का जो मैनिफोल्ड होता है एंड जो डायवर्टर वॉल होते हैं, उसके बीच हम ये चेक वॉल को लोकेट करते हैं. कभी कभी क्या होता है, एग्जॉस्ट का जो प्रेशर होता है दैट एक्सीड्स द इंजेक्शन प्रेशर. तो ये क्या होता है, जिसके वजह से
कि एग्जॉस्ट लाइन में प्रेशर ज्यादा हो जाता है एंड एयर ऑलवेज ट्रेवल्स फ्रॉम द हाई प्रेशर टू लो प्रेशर. ओके, जब भी ऐसा काम होता है एयर ट्रेवल्स फ्रॉम द हाई प्रेशर टू लोअर प्रेशर, ओके, फ्रॉम द एग्जॉस्ट, ओके, और इफ द एयर पंप फेल्स द वॉल क्लोजेस टू प्रिवेंट द रिवर्स एग्जॉस्ट फ्लो. जब भी अपना एयर पंप का ऑपरेशन क्यों होता है, जो इनलेट मैनिफोल्ड से जो एयर आता है उसको प्रेशराइज करने का, जैसे कि उसका प्रेशर आउटलेट प्रेशर से, एग्जॉस्ट के प्रेशर से ज्यादा हो जाएगा, ठीक है, और उसके वजह से रिवर्स फ्लो एग्जॉस्ट में से नहीं हो पाएगा. ऑल एयर पंप सिस्टम यूज वन वे चेक वॉल्व्स टू अलाउ एयर टू फ्लो इनटू द एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड एंड टू प्रिवेंट हॉट एग्जॉस्ट फ्रॉम फ्लोइंग इनटू द वॉल्व्स और द एयर पंप इटसेल्फ. जो एग्जॉस्ट गैसेस है ये हमारा इनलेट मैनिफोल्ड और जिस एयर पंप में आना नहीं चाहिए, ठीक है. अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हमारा यहाँ पर आप देख सकते हैं, दिस वन इज द एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, दिस वन इज द कैटेलिटिक कन्वर्टर. ओके, नाउ दिस, यहाँ से क्या होता है, यहाँ से जो एयर जो होता है एयर पंप से आता है, ओके, एंड दिस इज गोइंग टू द चेक वॉल्व्स इनटू द डायरेक्ट कैटेलिटिक कन्वर्टर, ठीक है. अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स अपने को कंप्यूटर से मिलते हैं और यहाँ पर भी एक चेक वॉल्व है, ठीक है. ये एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड का जो गैसेस है उसको सिस्टम में आने से ये चेक वॉल्व अवॉइड करता है, ठीक है. अभी ये डायग्राम में आप देखिए, व्हेन द इंजन इज कोल्ड एंड बिफोर द ऑक्सीजन सेंसर इज हॉट इनफ टू अचीव द क्लोज लूप, द एयर फ्लोस फ्रॉम द एयर पंप, ओके, टू द एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड थ्रू वन वे चेक वॉल्व which keep exhaust gases from entering the switching solenoids and the pump itself. Now, यहाँ से क्या जाता है, यहाँ से जो चेक वॉल्व है ना, ये सिस्टम से एयर से यहाँ से पास होता है, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड से अपना जो एयर जाता, ठीक है. जब हमारा इंजिन कोल्ड है, जब हमारा इंजिन हॉट हो जाता है, ठीक है, तो हॉट इंजिन में क्या हो जाता है कि हमारा जो क्लोज लूप में सिस्टम ऑपरेट होता है. मतलब कैसे कि जो ये है अपना एयर है एयर पंप से, दिस विल गो टू द चेक वॉल्व एंड इनटू द कैटेलिटिक कन्वर्टर. ओके, नाउ दिस सिस्टम, ओके, ऑफ पासिंग द एयर फ्रॉम चेक वॉल्व टू दिस कैटेलिटिक कन्वर्टर वी कॉल दिस सिस्टम एज अ क्लोज लूप सिस्टम. ओके, नाउ देयर इज वन स्मॉल नोट, दिस चेक वॉल्व्स that gradually commonly fail, और जो जब ये फेल हो जाते हैं ना, तब इसका हम ये डिटरमाइन कर सकते हैं कि ये फेल कब हो चुके हैं. जब भी हमारे एग्जॉस्ट में से अपने को ज्यादा CO का अमाउंट मिलेगा, then that is an indication that this check valve's operation has been failed. Okay. Now next is the belt-driven air pumps. Okay. Now, in this belt-driven air pumps, they operate on a centrifugal principle. They use a centrifugal filter just behind the dry pulley. Okay. As this pump rotates, the underhood air is drawn into the pump and it is slightly compressed. And this air is directed to the exhaust manifold when the engine is cold to help to oxidize CO and HC into carbon dioxide and water vapor. Then to the catalytic converter, okay, to provide extra oxygen when it is needed for the efficient conversion of CO and HC into CO2 and H2. Then third is the air cleaner during the deceleration or the wide open throttle engine operation. Okay. So ye teen jagah pe ye air pump ka hum air ko supply karte. Theek hai. नेक्स्ट इज इलेक्ट्रिक ड्रिवन एयर पंप्स. ये अभी लेटेस्ट गाड़ियों में हम यूज करते हैं. इट इज यूज्ड ड्यूरिंग द कोल्ड इंजन ऑपरेशन, ओके, एंड इट इज कंप्यूटरली कंट्रोल्ड, दैट हमने PCM से इसको कंट्रोल करते हैं. तो यहां पर देखिए, द एयर इंजेक्शन रिएक्शन, दैट इज AIR सिस्टम,
reduces hydrocarbon and this carbon monoxide. It helps to warm up the three-way catalytic converter quickly and the engine stopped up so as to convert the conversion of these exhaust gases can occur sooner. Okay. This PCM turns on the air pump by providing ground to complete the circuit which energizes the pump solenoid relay. ठीक है तो जो सोलेनाइड का जो एक रिले होता है वो एनर्जाइज हो जाता है और ये कब एनर्जाइज होता है जब हमारा पीसीएम एक ग्राउंड का कनेक्शन कंप्लीट करता है जिससे सर्किट कंप्लीट हो जाता है और ये हमारा सिस्टम ऑपरेट होना स्टार्ट हो जाता है. ठीक है नाउ द पीसीएम एनर्जाइजेस द रिले in order to turn on the solenoid and the air pump. The PCM turns on the air pump during the startup any time the engine coolant is about 32 degree Fahrenheit or 0 degree centigrade. Okay. A typical electric air pump operates for a maximum of 240 seconds or until the system enters a closed loop operation. Okay. जो ये air pump होता है ये कोल्ड कंडीशंस में कोल्ड कंडीशंस में जब हम हमारे इंजन का कंडीशन इट इज इन अ कोल्ड कंडीशन इट इज नॉट वार्म अप इन दिस केस दिस एयर पंप इट मैक्सिमम ऑपरेट्स फॉर ओनली 4 मिनट्स. ओके आफ्टर द 4 मिनट्स इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू अ क्लोज लूप सिस्टम. ओके नाउ इन दिस क्लोज लूप सिस्टम okay the AIR system is disabled. Okay so when it is disabled, first one is the PCM recognize a problem and sets the diagnostic code. Matlab jab hamara system kuch problem mein aa gaya kuch equipment kharab ho gaya the air pump has been on for 240 seconds jaise ki maine bataya air pump 240 seconds hi chalta hai that is 4 minutes hi chalta hai. And when the engine speed is more than 2,825 rpm, okay, and when the manifold absolute pressure is less than 6 inch, okay, then also increase temperature detected in three-way catalytic converter during the warm up. जैसे हमारा engine warm up होने लगता है तब the short and long term fuel trim not in the normal ranges. And when the power from the engine, the power means when there is a more requirement of power, okay. In this condition, the AIR system is disabled. Okay. Now, if no air, that is oxygen, enters into the exhaust stream at the exhaust ports, the hydrocarbon and CO emission levels will be higher than the normal. ये जैसे होना ही जैसे ये सिस्टम का वही काम है ज्यादा एयर सप्लाई करना जिसके वजह से हाइड्रोकार्बन एंड सीओ इमिशंस लेस रहेंगे. द एयर फ्लोइंग टू द एग्जॉस्ट पोर्ट्स एट ऑल टाइम कुड इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ द थ्री वे कैटेलिटिक कन्वर्टर. ओके जो एयर जो हम सप्लाई करते हैं एग्जॉस्ट पोर्ट्स को ओके उसका टेंडेंसी होता है टू इंक्रीज द temperature of this three-way catalytic converter. Okay. अगर आपको ये सिस्टम डायग्नोस्टिक करते वक्त P0140 कोड या P0148 कोड दिखाई दिया तो ये सिस्टम में प्रॉब्लम है. तो ये प्रॉब्लम कहाँ पे है तो पहला है अपना एयर पंप, दूसरा है एयर सोलिनॉइड, तीसरा है एयर पंप सोलिनॉइड रिले, चौथा है लीकिंग होसेस और पाइप्स, पांचवा है लीकिंग एयर लीकिंग दिस चेक वॉल्स, छठा है सर्किट्स टू द एयर पंप एंड एयर पंप सोलेनोइड रिले. यहां पर कहां पे प्रॉब्लम होगा तो आपको ये ट्रबल कोड्स दिखाई देंगे. नाउ यूजिंग अ स्कैन टूल enable the air pump system and watch heated oxygen sensor. Abhi jo air pump system aap operate karoge using a scan tool and you can see
what is happening to this oxygen sensor, whether the voltages for both bank 1 and bank 2. Okay, the oxygen sensor voltage for वो जो है वो उसका जो वैल्यू होता है ये 350 मिली वोल्ट्स के नीचे होना चाहिए. अगर ये इससे नीचे नहीं है ओके, जब भी हम एयर पंप को इनेबल करते हैं तब वी हैव टू चेक द फॉलोइंग थिंग्स. तो वो कौन कौन से थिंग्स है, द फर्स्ट वन इज द वोल्टेज एट द एयर पंप व्हेन इट इज एनर्जाइज, the seized air pump, the hoses, vacuum line pipes and all connection for leaks and proper routings. Then fourth is the air flow going to the exhaust ports. Fifth one is the air pump for proper mounting. Sixth one is the hoses and pipes for deterioration or holes. So ye sab cheeze aapko check karna hai jab aap apna air pump operate karoge aur jab aap अपना जो ऑक्सीजन सेंसर है उसके अगेंस्ट वोल्टेज चेक करोगे. ये वोल्टेज अगर 350 मिली वोल्ट्स के ऊपर आपको दिखा तो आपको ये सब चीजें चेक करना है 1-to-1. ओके, नाउ देयर इज अ सेकेंडरी एयर इंजेक्शन सिस्टम डायग्नोसिस. जो एयर हम कैटलिस्ट कन्वर्टर को सप्लाई करते हैं उसमें अगर आपको प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हुआ तो उसका डायग्नोसिस कौन से तरीके से करने का अब हम देखेंगे. द एयर पंप शुड बी इंस्पेक्टेड इफ एन एग्जॉस्ट इमिशन टेस्ट फेलियर ऑकर्स. एयर पंप इट इज अ हार्ट ऑफ द सिस्टम, ये आपको चेक करना काफी जरूरी है. इन सीवियर केसेस द एग्जॉस्ट विल एंटर द एयर क्लीनर असेंबली रिजल्टिंग इन अ हॉरिबली रनिंग इंजिन बिकॉज एक्स्ट्रा एग्जॉस्ट डिप्लेसेस द ऑक्सीजन नीडेड फॉर अ प्रॉपर कंबशन. अगर आपका एयर पंप डैमेज हो गया तो क्या हो जाएगा, ये जो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड में से जो एग्जॉस्ट गैसेस ट्रेवल करते हैं ये हमारे कंबशन चेंबर में आ जाएंगे और कंबशन चेंबर में आ जाने के बाद इट विल नॉट प्रोवाइड प्रॉपर ऑक्सीजन फॉर द कंबशन और इसके वजह से हमारा इंजन का ऑपरेशन हॉरिबली अफेक्ट हो जाएगा. ठीक है, यहां पर देखिए, यहां पर एक टेबल है. इस टेबल में आपको इंजन ऑपरेशन और नॉर्मल ऑपरेशन ऑफ अ टिपिकल एयर इंजेक्शन रिएक्शन पंप सिस्टम आपको दिखाई देता है. जब भी हमारा इंजन कोल्ड कंडीशन में है या ओपन लूप कंडीशन में हमारा ऑपरेशन होता है, this air is diverted to the exhaust manifolds or the cylinder heads. Okay, jab hamara engine warm up ho chuka hai tab hamara closed loop mein operate hota hai, tab kya hota hai condition, some air is diverted to this catalytic converters. Okay, jab hamara deceleration hota hai to kya hota hai, this air is diverted to the air cleaner assembly. And jab hamara while throttle hota hai then also this air is diverted to the air cleaner assembly. Okay, so in this way this secondary air injection system operates. Then we can also perform a visual inspection. Okay, so we can carefully inspect all air injection reaction system hoses and pipes. Any pipe that have holes and leaks or exhaust required replacement. ओके, जहां पर भी होल्स होगा उसको आपको पाइप को रिप्लेस करना जरूरी है. नेक्स्ट इज द चेक वॉल्स शुड बी चेक्ड व्हेन अ पंप हैज बिकम इनऑपरेटिव. ओके, जो चेक वॉल्स है चेक वॉल का प्रॉपर ऑपरेशन होता है या नहीं होता है ये आपको चेक करना है, क्योंकि जब हमारा पंप जब काम नहीं करता तब ये चेक वाल का काफी अहम भूमिका है अपना एग्जॉस्ट के गैसेस को सिस्टम में न आने देने का. देन एग्जॉस्ट गैसेस कुड हैव गॉटन पास्ट
the check valves and damage this pump. Third one is check the drive belt on an air engine driven pump for wear and proper tension. तो आपको ये बेल्ट जो है वो बेल्ट का टेंशन भी आपने को प्रॉपरली मॉनिटर करना है. ओके, नाउ दिस नेक्स्ट इज द फोर गैस एग्जॉस्ट एनालिसिस. दिस वी विल स्टडी इन द नेक्स्ट लेक्चर. ओके, सो आई विल स्टॉप दिस रिकॉर्डिंग. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी इट. ओके, सो थैंक यू फॉर टुडे.